गाइस, गुड मॉर्निंग। वेलकम टू माय ब्लॉग। कैसे हो आप? आई होप आप अच्छे होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ गाइस। तो गाइस, मैं प्रिया देवभूमि उत्तराखंड एक खूबसूरत शहर देहरादून से आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो मेरी भी ब्लॉगिंग की शुरुआत सुबह 11 बजे से हो रही है और नहा तो मैं गई हूँ, नाश्ता भी बन गया है बट अभी किया नहीं है और कपड़े डालने आ रखी थी मैं ऊपर छत पे। मौसम भी देख सकते हैं, पूरा बादल सा हो रखा है, हल्की हल्की धूप भी निकली हुई है और साथ ही साथ हल्की हल्की बारिश भी हो रही है। तो गाइस, आज का मौसम ये हो रखा है, चलो दिखाई भी देख सकते हैं, पूरा बादल सा हो रखा है। कल परसों अच्छी धूप निकली, आज फिर वैसा बारिश का ही मौसम हो गया है। बता दूँ, मैं कंपनी नहीं जा पा रही हूँ क्योंकि उन्होंने छुट्टी कर रखी है और कल बुला रखा है। कल तो सोमवार है, साथ ही साथ कल व्रत भी है, तो मुझे लगता है मैं मुश्किल से जा पाऊँगी क्योंकि कल व्रत भी रखूँगी, मंदिर भी जाना है और कंपनी में भी जाना ही है। तो देखते हैं क्या होगा। अभी कोई फिक्स नहीं है कि जाना है कि नहीं जाना है, तो चलो जो भी होगा। तो चलो गाइस, नीचे चलते हैं क्योंकि टाइम भी 11 बज गई है और नाश्ता भी नहीं हुआ, झाड़ू पोछा बर्तन अभी कुछ भी नहीं हुआ है। और चलो नीचे चलते हैं, मिलते हैं फिर, बने रहिए मेरे साथ तब तक के लिए। इस साइड तो अच्छी धूप निकली हुई है बट इस साइड तो अंधेरा सा हो रखा है मौसम। आ गई हूँ और अब नाश्ते करने की तैयारी है। नाश्ता मैंने नहीं बनाया, इन्होंने बनाया है क्योंकि आज मैंने बाहर की सफाई की है, बाथरूम भी साफ़ किया है, लैट्रिन बाथरूम जो भी होता है साफ़ किया है, इसलिए मैं जल्दी नहाई। मेरा झाड़ू पोछा भी नहीं हुआ क्योंकि पहले मैंने बाहर की सफाई की और वहाँ की सफाई की तो मेरा मन नहाने को हो गया। तो अभी नाश्ते में देखती हूँ, मैंने तो बनाया है नहीं, इन्होंने बनाया है। तो चलो नाश्ते में देखते हैं क्या बना रखा है। बन गई है यहाँ पे, देखो मैंने सोचा था रोटी और सब्ज़ी बनाई होगी, लेकिन यहाँ पे चावल बनाए होंगे और वो बनाया फ्राई की उन चावलों को। साथ में यहाँ पे दोपहर का तो चावल भी बना के रख दिया है और सब्ज़ी देखते हैं। सब्जी भी आलू का झोल बना रखा है गाइस। ये भी बना दिया तो बहुत ही है क्योंकि मेरी भी आज छुट्टी थी तो मैंने भी सफाई करनी थी क्योंकि यहाँ पे बारी से सफाई होती है। तो आज मेरी बारी थी, मैंने अपना भी काम निपटा दिया है और एक हफ्ते तक मेरा भी काम निपट गया है, मतलब सफाई का। तो चलो अब गाइस नाश्ता करते हैं, फिर मिलते हैं, बने रहिए मेरे साथ तब तक के लिए। यहाँ पे मैंने खाना खा लिया है और तो चलो बर्तन हो रखे हैं तो पहले बर्तन धोते हैं। मैं बर्तन धोऊंगी। ओए क्या कर रहे हो तुम? हैं? ए गोलू, तू नहा रहा है क्या? उसको नहा दे। ए भगवान ना ले चलो नहा लो तुम। बारिश लग रही है बाहर। बच्चे नहा देते हैं इसलिए बर्तन में बाद में धो लूँगी और बाहर भी देख सकते हैं बारिश हो रही है और झाड़ू तो इन्होंने मार रखा है, पोछा नहीं मारा है तो पोछा मैं अभी नहीं लगाऊंगी, शाम को लगाऊंगी। तो चलो आराम करते हैं, फिर मिलते हैं गाइस, बने रहिए। अभी शाम की 5 बज चुकी है और मैं अभी उठी हूँ गाइस। तो दोपहर को मैं सो गई थी, इतनी अच्छी नींद आई कि मेरा अभी उठने
का बिल्कुल मन नहीं कर रहा था। वो तो ये है कि इनकी नाइट ड्यूटी है तो मुझे उठना पड़ रहा है क्योंकि खाना बनाना है इनके लिए, तो इसलिए। तो बाहर का मौसम भी पता नहीं कैसा हो रखा है, बारिश है कि धूप है कुछ पता नहीं है, क्योंकि मैं अभी बाहर गई नहीं हूँ। तो चलो बाहर भी देख लेते हैं एक बार, फिर खाना तो बन ही जाएगा। जा रही है, देख लो पूरा मौसम बादल सा हो रखा है, तो चलो दिखाई देता है। ए गोलू क्या कर रहा है तू? कुछ नहीं कर रहा है। पूरा बादल सा हो रखा है, रात को तो ऐसा लग रहा है जैसे बारिश आएगी। नज़ारा तो आपने देख लिया है, और साथ ही साथ कपड़े भी अभी खींचे हैं, सूखे हैं नहीं, क्योंकि आज दिन भर मौसम ऐसा ही था तो कैसे सूख लेते। गोलू उस मिट्टी में क्यों खेल रहा है तू? मेरा क्यों नहीं है? तो मिट्टी में हाथ गंदे हो रहे हैं तेरे। ओए मत खेल, छी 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 गंदा। ओए ए गोलू मत खेल। चला गया। आऊंगी मैं तेरे पीछे पीछे, आऊंगी मैं तेरे पीछे पीछे। कैसे आएगी? ऐसे आऊंगी, ऐसे ऐसे। क्या? ए गोलू छी छी छी, हाथ गंदे भी हैं तेरे। मैं नीचे आ गई हूँ और ये अभी भी सो रखे हैं, 6 भी बज गई है। तो चलो पहले चाय बनाती हूँ, मैं इन्हें उठा देती हूँ और चाय पी के फिर देखते हैं खाना क्या बनाना है, क्योंकि शाम को सब्जी तो मेरे ख्याल से है ही, लेकिन रोटी बनाती हूँ, सब्जी उसी को कर लूँगी। तो पता नहीं क्या बोलते हैं कि सब्जी वही रखनी है कि दूसरी बनानी है। तो चलो पहले चाय बनाते हैं, फिर हमारे इतनी सब्जी बची हुई है और साथ में चावल भी इतने हैं, चावल भी थोड़े जला रखे हैं। और ये यहाँ पे उबले हुए आलू हैं, तो इन्हीं का गुटका बनाते हैं अभी, और रोटी बनाती हूँ गाइस, क्योंकि ये इस खाना को ले जाने के लिए मना कर रहे हैं, तो फिर बनाना होगा मुझे खाना। आलू का गुटका और रोटी बनाती हूँ, क्योंकि रात को 12-1 बजे खाना है इन्होंने, तो ख़राब हो जाएगा वो, वैसे भी सुबह का है, तो इसलिए मैं ताज़ा बनाती हूँ। तो चलो खाना बनाती हूँ, क्योंकि टाइम भी बहुत हो गया है। तो खाना बनाने के बाद मिलूँगी गाइस, बने रहिए मेरे साथ तब तक के लिए। गाइस यहाँ पे मेरे आलू के गुटके बन चुके हैं, देख सकते हैं, पूरे बन के तैयार हो चुके हैं। ये थोड़ा बहुत नीचे भी लग गए हैं। ये तो बन गया, और साथ ही साथ यहाँ पे रोटी भी बना दी है मैंने। मेरा खाना बन चुका है, बस अब खाने की तैयारी है, उसके बाद बर्तन वगैरह जो भी है। तो मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय और गुड नाइट, और मेरी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।